नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है बहुत बढ़िया होंगे दोस्तों। जैसा कि अब आप इस वीडियो को देख करके समझ गए होंगे दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं बहुत ही शानदार एक होम थिएटर की अनबॉक्सिंग। दोस्तों काफी बड़े साइज का बॉक्स रखा हुआ है मेरे पास। आप देख कर ही समझ गए होंगे कि मेरे पास एक काफी बड़े साइज का आज होम थिएटर है। जी हाँ दोस्तों, ये जो होम थिएटर है हमारे यूनिकोर कंपनी की तरफ से आने वाला होम थिएटर है। और दोस्तों इस होम थिएटर में जो सबवूफर का साइज है वो है हमारे 6.5 इंच का सबवूफर है, जो कि आपको 80 वाट में देखने को मिल जाता है। इसके साथ आपको मिल जाते हैं इसमें 10-10 वाट के हमारे 4 जो स्पीकर इसमें जो आएंगे फ्रंट और बैक के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो को मेरा बनाने का मोटिव आज का ये अकेला नहीं है कि मैं आपको एक होम थिएटर की अनबॉक्सिंग कर बताऊं, बल्कि दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद ये है कि मैं आपको बताऊं, जिस प्रकार मैंने आपको बताया कि मोटर को खरीदने से पहले आप किन किन बातों का ध्यान रखें, किस प्रकार से आप एक बेहतर क्वालिटी की मोटर खरीद सकते हैं। दोस्तों ठीक उसी प्रकार से मैं आज से आपको इसे नई सीरीज में ये बताऊंगा दोस्तों कि सभी प्रकार के जो इलेक्ट्रॉनिक्स हमारे जो उपकरण होते हैं, तो उन सभी इलेक्ट्रॉनिक्स सामान को खरीदने से पहले आप किन किन बातों का ध्यान रखें। आखिर क्या होता है एक इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण को खरीदने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि हमारा होम थिएटर हो गया, हमारा पंखा होगा, वॉशिंग मशीन हो गया, एलईडी टीवी हो गया, एसी हो गया, सभी प्रकार के होम अप्लायंसेस की मैं आपको अनबॉक्सिंग और उसके अंदर के राज बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अब आप एक स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों, कुछ इस प्रकार की क्वालिटी वाला हमारा ये होम थिएटर है। काफी बेहतरीन क्वालिटी में आपको ये होम थिएटर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस प्रकार के हमारे समय जो स्पीकर आए हुए साथ में 4 स्पीकर आपको मिल जाते हैं, 10-10 वाट के आपको इसमें साथ में बूफर मिल जाते हैं, जो कि आपके बॉल माउंट के साथ आते हैं। जी हाँ, इन स्पीकर्स को आप आपके आसानी से आप बॉल पर अटैच कर सकते हैं। स्पीकर में आपको कुछ इस प्रकार के स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको नीचे मिल जाती है हमारी रबड़ पैडिंग। और दोस्तों बिल्ड क्वालिटी के मामले में अगर कहा जाए तो काफी शानदार स्पीकर है। और दोस्तों ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाते हैं ट्यूटर। और दोस्तों हमारा मेन रखा हुआ होम थिएटर सामने की तरफ हमें मिल जाती है। इसमें दोस्तों ये हमारी कंट्रोल्स बटन, जिसमें आपको मोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। सामने आपको मिल जाता है दोस्तों ये हमारा इसमें लिखा हुआ ब्लूटूथ का निशान बना हुआ है। और दोस्तों यूनिकोर जो कि इसकी जो कंपनी है उसकी दोस्तों बैजिंग मिल जाती है। दोस्तों काफी शानदार क्वालिटी का होम थिएटर दोस्तों, पूरा वुडन से बना हुआ होम थिएटर है। जी हाँ देख सकते हैं, जैसा कि आप पूरी लकड़ी से हमारी बाकायदा इसके ऊपर हमारी सनमाइका का यूज करा गया। पर दोस्तों इसमें जो स्पीकर मिल जाते हैं हमको वो मिल जाते हैं हमारे प्लास्टिक स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों प्लास्टिक स्पीकर के साथ हमारे होम थिएटर आता है। और दोस्तों अगर बात करें हम इसके सबवूफर की, तो दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है साइड में ये हमारा सबवूफर है। जी हाँ, इसमें आपको 6.5 इंच का तगड़ा सबवूफर देखने को मिलता है, जिसका आउटपुट 80 वाट है। दोस्तों 80 वाट का हमारा सबवूफर हो गया और हमारे होगा 10-10 वाट के हमारे 4 स्पीकर। तो टोटल आउटपुट हमारा 120 वाट का आउटपुट इस होम थिएटर में आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों थोड़ा सा लाइटिंग कंडीशन की वजह से वीडियो में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, पर दोस्तों होम थिएटर की जो क्वालिटी काफी शानदार है। और दोस्तों इस तरफ आप देख सकते हैं, जैसा कि इस तरफ हमें मिल जाती है इसमें दोस्तों इसमें पूरी हमारी इसमें कंट्रोल करने के लिए दोस्तों हमारी बेस, ट्रेबल और हमारी तीनों बटन इसमें मिल जाती है। और ये हमारे मिल जाते हैं चारों स्पीकर कनेक्ट करने के लिए सॉकेट मिल जाते हैं, ऑन ऑफ की बटन, फ्यूज का सिस्टम, और साथ ही में आपको मिल जाते हैं इनपुट के लिए 2 हमारी इनपुट केबल लेफ्ट और राइट। दोस्तों काफी शानदार बिल्ड क्वालिटी के साथ हमारा होम थिएटर आता है। सामने से भी हमारा होम थिएटर काफी सुंदर दिखाई देता है। तो दोस्तों इस होम थिएटर को मैं आपको चलाकर भी बताऊंगा किस प्रकार का इसका साउंड है। तो चलिए दोस्तों साउंड का मजा लेते हैं। ब्लूटूथ मोड, इसे मैं कर लेता हूँ मेरे मोबाइल के साथ कनेक्ट। कनेक्टेड।
तो दोस्तों इस प्रकार की कुछ थी इसकी साउंड क्वालिटी, काफी शानदार आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपके घर में अगर आप इस होम थिएटर को लगाते हैं तो दोस्तों भगवान की कसम खाकर कह रहा हूं आपको, बिल्कुल गॉड प्रॉमिस, बिल्कुल गारंटी के साथ आपको बहुत ही शानदार मजा आ जाएगा दोस्तों। और वही बात है इसकी प्राइसिंग की, तो दोस्तों ये जो होम थिएटर हमारा आफ्टर मार्केट वाला होम थिएटर है दोस्तों, मार्केट में इस प्रकार के होम थिएटर आपको ज्यादा से ज्यादा 2500 से 3000 रुपए की प्राइस रेंज में आसानी से देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर हम बात करें दोस्तों इस होम थिएटर के साथ आने वाली दोस्तों सर्विस से वारंटी गारंटी की, तो दोस्तों ये जो हमारे जो होम थिएटर होते हैं दोस्तों काफी शानदार होम थिएटर होता है दोस्तों, आसानी से हम रिपेयर कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। दोस्तों इसमें होम थिएटर में आपको मिल जाती है आईसी वाली सर्किट, इसमें मिल जाती है आपको 4.0 आईसी वाली सर्किट। दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे वादा करा है, मैं आपको सभी प्रकार की सर्किट, किस प्रकार की सर्किट का यूज करा जाता है किसी होम थिएटर में, बड़े बड़े जो हमारे टावर आते हैं दोस्तों, कंपनी में टावर छोड़कर दोस्तों, क्योंकि कंपनी में टावर में SMTS पार्ट्स का यूज करा जाता है दोस्तों, और वो पार्ट होते हैं हमारे होम थिएटर के, वो सिर्फ सर्विस सेंटर पर अवेलेबल होते हैं, बाकी और कहीं मिलने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। और दोस्तों अगर रही बात इस होम थिएटर में, तो आपको इसमें मिल जाती 1 साल की आपको इसमें वारंटी देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों वारंटी में इसमें आपकी जो SMPM इसमें जो मेन पावर सप्लाई का यूज करा है, जैसे इसमें एक एलिमीटर का यूज करते हैं हम, कॉपर का एलिमीटर इसमें लगा होता है 3 एम्पियर का दोस्तों, उसकी आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। और उसके अलावा किसी प्रकार की कोई दिक्कत आने पर ये होम थिएटर आपका ज्यादा से ज्यादा 250 रुपए के अंदर अंदर सुधर जाएगा दोस्तों। और होम थिएटर की क्वालिटी की बात करें तो किस प्रकार से होम थिएटर आप खरीदना चाहिए, आपको किन किन बातों का पता होना चाहिए, तो दोस्तों इसके लिए मैं लाऊंगा आपके लिए आगे चलकर एक सीरीज पूरी लेकर के आऊंगा। जिस प्रकार मैंने आपको मोटर के विषय में बताया, उसी प्रकार मैं बताऊंगा आपको किसी होम थिएटर के विषय में क्या क्या बातों का आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, उम्मीद है आपको मेरा ये होम थिएटर पसंद आया, काफी शानदार क्वालिटी का होम थिएटर है दोस्तों। आज से मैं होम थिएटर की सीरीज भी चालू करने वाला हूँ और हमारी टीवी की सीरीज भी लेकर के आऊंगा। तो दोस्तों आगे मेरे साथ इसी प्रकार बने रहिए दोस्तों, मैं आपको एक से एक क्वालिटी के ऑफलाइन मार्केट में अवेलेबल होम थिएटर की अनबॉक्सिंग लेकर के आता रहूंगा आपके लिए, और इसके साथ कंपनी मेड होम थिएटर की अनबॉक्सिंग भी आपके लिए लेकर के आऊंगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आया हो तो दोस्तों मेरी वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं आप। और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे प्रोत्साहित करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।